हेलो फ्रेंड्स, तो ये सो आप सब, आई होप आप सब अच्छे होंगे। और आज का वीडियो हमारा टेस्टिंग के ऊपर। और आप देख सकते हो यार, हमारा दिवाली स्टेज आ चुका है। और आप देख सकते हो इसमें यार काफ़ी सारे न्यू और यूनिक आइटम आए। जैसे कि हमने जो भी हमें दुकान पे मिला ना, न्यू आया और यूनिक आइटम हमने सारा ही खरीद लिया। और आप देख सकते हो कितना सारा स्टेज है। तो मैं आपको थोड़ा सा स्टेज दिखा देता हूँ और उनकी टेस्टिंग स्टार्ट करते हैं। और देख सकते हो इधर हमारे पास है कोक ब्रांड के ये बॉल वाले स्काई शॉट। आप देख सकते हो यार, काफ़ी बड़े साइज के स्काई शॉट है। इनका टेस्ट करेंगे और देखते हैं ये कैसे चलता है। उसके बाद आपको देखने को मिलता है वो हमारा मुर्गा वाला पटाखा। यार वो भी यार एक नंबर का आइटम है। इस टाइप का हमें मिला, यूनिक, तो हमने खरीद लिया। और उसके नीचे है एक और अजंता का। यार ये न्यू और यूनिक आइटम है। किस टाइप का है? इस टाइप का देख सकते हो, इस टाइप का, जैसे कि बक्कल टाइप आता है ना, वो सिर में लगाने के, उस टाइप के लड़कियों के लिए इस टाइप का पटाखा। इसका टेस्ट करेंगे और देखते हैं ये कैसे चलते हैं। उधर देख सकते हो यार हमारे पास कोऑर्डिनेशन के बीडी बम है। इधर देख सकते हो म्यूजिकल माला है और स्टैंडर्ड की कलर स्मोक है। इधर देख सकते हो ये स्टैंडर्ड की क्रैकलिंग किंग है, जो कि यार एक नंबर का अनार है। इसके अंदर यार अलग अलग कलर निकलते हैं। और देख सकते हो मोरी के अनार है। उधर देखने को मिलते हैं आपको अजंता के अनार है और स्टैंडर्ड के गोल्ड रश है। और ये अपना गंगा जमुना है। और इतने सारे सूतली बम है अलग अलग, जो कि हमारी वीडियो को चार चांद लगाएंगे और बहुत तेज से आवाज़ करेंगे। और उधर आपको देखने को मिलती है सबसे अमेजिंग पटाखा। यार ये है देरानी जेठानी वाला पटाखा। यार जैसे कि देरानी जेठा में वो लड़ाई होती है ना, वैसे ही ये पटाखा करता है। इधर उधर घूमता है, इधर उधर फाइटिंग करता है, इधर उधर घूमता है और काफ़ी मज़ा आता है इसको चलाने में। उसके बाद आपको देखने को मिलता है वो वनीता की कलर स्मोक। यार वो भी यार न्यू और यूनिक आइटम है। वनीता यार कलर स्मोक, क्या कलर चक्री यार, एक नंबर की आइटम है। इसके अंदर यार जैसे ये चक्कर होगी ना, जिसके अंदर इसी टाइप का कलर निकलता है। जैसे ये ग्रीन है तो ग्रीन कलर निकलेगा, और ब्लू है तो ब्लू कलर की इसके अंदर रोशनी निकलेगी, और रेड है तो रेड कलर की रोशनी देखने को मिलेगी। और आप देख सकते हो काफ़ी सारे ये विस्लिंग चक्कर है, कोक ब्रांड की बड़ी बड़ी चक्कर है और अलग अलग आइटम है। और फोटो फ्लैश, वोटो फ्लैश, यार बहुत सारा आइटम देखने को मिलता है आपको इस वीडियो में। और आगे देखने को मिलता है यार सबसे बड़ा स्काई शॉट। आप देख सकते हो सबसे बड़ा वाला स्काई शॉट है। इसका टेस्ट करेंगे और देखते हैं ये कैसा चलता है। उधर देखने को मिलता है आपको अजंता का मेगा स्टार और कोक ब्रांड का आपको वो स्टार देखने को मिलता है। और स्टैंडर्ड का आपको 12 शॉट देखने को मिलता है। दो तरह के स्टैंडर्ड के 12 शॉट है। इनका टेस्ट करेंगे और देखते हैं ये कैसे चलते हैं। और उधर देखने को मिलता है आपको मोरी का सबसे तेज आवाज़ करने वाला विस्लिंग सायरन। यार वो भी यार एक नंबर का आइटम। और देख सकते हो यार काफ़ी सारा न्यू और यूनिक आइटम है। इधर देख सकते हो अजंता के ये डबल साइज के अनार है, जंपिंग प्रोग है और कोक ब्रांड की फ्लैश है। बहुत सारा आइटम है यार। इनकी आज हम बारी बारी से टेस्ट करेंगे और देखते हैं कौन सा आइटम कैसा चलता है। वीडियो स्टार्ट करने से पहले यार अभी तक आपने अपना भाई का चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हो तो चैनल सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए, क्योंकि आपका भाई सबसे पहले लेकर आया है आपके लिए टेस्टिंग। आप देख सकते हो अभी तो चल रहा है अप्रैल, और अप्रैल में भी टेस्टिंग आ चुकी है। और आप देख सकते हो यार काफ़ी सारा न्यू आइटम है। अपने मलिंगा के लिए यार वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना तो बनता है। तो फटाफट से इनकी टेस्टिंग स्टार्ट करता है। तो चलो फ्रेंड्स, सबसे पहले टेस्ट करते हैं इस मोरी के सायरन का और देखते हैं ये कैसा चलता है। और हमारे मलिंगा ने आग लगा दी है और आग लगाकर हमारा मलिंगा भी पीछे आ चुका है। और देखते हैं कि ये कैसी चलती है। नाटक कर रही है, धीरे धीरे चल रही है और डरा दिया सबको यार, जो भी पीछे थे ना। और इसके अंदर यार काफ़ी तेज आवाज़ सुनने को मिली। यार जितने भी बंदे थे ना हमारे पीछे, यार सारे ही डर गए यार। एक नंबर की चलिए, आपको ये पसंद आई हो तो कमेंट में इसका नाम जरूर बताना। चलो मैं नेक्स्ट का टेस्ट करते हैं और देखते हैं वो कैसा चलता है। मलेगा उसे हटा दो, डराने वाला। मैंने पूछा तो नहीं था कि कैसा चला है, मैंने तो उसे हटाने के लिए बोला था। तो चलो नेक्स्ट का टेस्ट करते हैं। तो चलो फ्रेंड्स, अब टेस्ट करते हैं इस अनिल की विस्लिंग व्हील का और देखते हैं ये कैसी चलती है। मलिंगा ने आग लगा दी है, काफी तेज आवाज थी यार। और फ्रेंड्स आप देख सकते हो यार काफ़ी तेज आवाज़ सुनने को मिली। आपको ये पसंद आया तो नाम इसका कमेंट में ज़रूर बताना। और एक और पहले हमने टेस्ट किया था पर उसमें माइक चलाना ही भूल गए थे, इसलिए इसका एक बार और टेस्ट किया। चलो नेक्स्ट का टेस्ट करते हैं। तो चलो फ्रेंड्स, अब टेस्ट करते हैं इस कोक ब्रांड की सायरन पेंसिल का और देखते हैं ये कैसी चलती है। तो मलिंगा यस, आग लगा दो। यस, और आग लगा दी है मलिंगा ने। और अब चली ये पेंसिल है। और
काफ़ी तेज आवाज़ थी यार, सच में यार डरा दिया। आपको ये अच्छी लगी हो तो कमेंट में इसका नाम जरूर बताना। आवाज़ यार सामने में काफ़ी तेज आवाज़ थी इसकी, कान बजने लग गए यार। कान बजने लगे। हमारे मलिंगा दिख भी नहीं रहा है, लाइट भी नहीं है ना। तो चलो फ्रेंड्स, अब इस मोर के स्काई शॉट को आग लगाते हैं और देखते हैं ये कैसा चलता है। मैं दूर चला जाता हूँ जिससे हमें एक अच्छा शॉट देखने को मिलेगा। और फ्रेंड्स आप देख सकते हो यार, मोरी का स्काई शॉट यार जोरदार चला है, जोरदार एक नंबर का नज़ारा देखने को मिला। आपको ये पसंद आया तो कमेंट में इसका नाम जरूर बताना। तो चलो फ्रेंड्स, अब टेस्ट करते हैं इस स्टैंडर्ड की बटरफ्लाई का और देखते हैं ये कैसी चलती है। तो मलिंगा आग लगा दो। और देख सकते हो दोनों बटरफ्लाई जोरदार चली है। वो तो यार काफ़ी उछल कर वहाँ तक चली गई। आपको ये पसंद आई हो तो कमेंट में इनका नाम जरूर बताना। स्टैंडर्ड की बटरफ्लाई यार हमेशा उड़ती है, उड़ती है, उड़ी ना। यस। चलो ना इसका टेस्ट करते हैं। तो चलो फ्रेंड्स, अब टेस्ट करते हैं इन कलर स्मोक का और देखते हैं ये कैसे चलते हैं। और देखते हैं ये कैसा चलता है। और ये ब्लू, रेड और अलग ही चला है ग्रीन कलर। और आप देख सकते हो यार, ये 50 रुपये का कलर स्मोक का डब्बा था, पर यार मज़ा आ गया। ऐसा कलर स्मोक यार एक नंबर का नज़ारा देखने को मिला। और आपको ये पसंद आया तो कमेंट में इसका नाम जरूर बताना। देख सकते हो यार, ज़मीन भी कलरफुल हो गई है। एक नंबर का आइटम था, इसके लिए लाइक करना। मलिंगा आपको पसंद आया? बहुत जोरदार। मलिंगा को भी पसंद आया है। तो चलो फ्रेंड्स, अब टेस्ट करते हैं इस मोरी के अनार का और देखते हैं ये कैसा चलता है कलर कोटी। और मलिंगा ने आग लगा दी है। और फ्रेंड्स आप देख सकते हो यार, सबसे बेस्ट अब तक की यार सबसे बेस्ट ये अनार था। मैंने यार इतनी देर तक चलने वाला अनार नहीं देखा। मोरी का अनार यार ज़्यादा देर तक चलता है और अच्छा भी चलता है। और इसके अंदर यार ग्रीन कलर का लाइटिंग इफेक्ट देखने को मिला। और आपको ये पसंद आया हो तो मोरी जरूर बता देना। तो चलो फ्रेंड्स, अब टेस्ट करते हैं सीता गीता का और देखते हैं ये कैसी चलती है। मलिंगा आप तैयार हो? तो हमारा मलिंगा तैयार है, फटाफट आग लगाओ। और फ्रेंड्स आप देख सकते हो यार, इसका अनार यार एक नंबर चला। और इसके बाद जो विस्फोट हुआ ना यार, एक नंबर का नज़ारा देखने को मिला। मलिंगा आपको ये पसंद आया? शानदार यार, शानदार, अच्छा चला। आपको मजा आया हो तो कमेंट में सीता गीता जरूर बताना। तो चलो फ्रेंड्स, अब टेस्ट करते हैं इन क्रेजी किड्स चटर बटर का और देखते हैं ये कैसी चलती है। तो मलिंगा आग लगा दो। और ये मलिंगा ने आग लगा दी है। अब देखते हैं। और एक नंबर का नज़ारा देखने को मिला यार, जोरदार चली है, जोरदार। आपको ये पसंद आए तो कमेंट में इसका नाम जरूर बताना। तो चलो फ्रेंड्स, अब टेस्ट करते हैं इस मोरी की ब्लूड बम का और देखते हैं ये कैसी चलती है। और फ्रेंड्स आप देख सकते हो यार, मोरी की ब्लूड बम भी यार एक नंबर चली है, एक नंबर। आपको ये पसंद आई तो कमेंट में इसका नाम जरूर बताना। तो चलो फ्रेंड्स, अब टेस्ट करते हैं इस गोरिल्ला बम को और देखते हैं ये कैसा चलता है। और फ्रेंड्स आप देख सकते हो यार, गोरिल्ला बम यार काफ़ी तेज चला और इसकी आवाज़ चारों तरफ गूंज गई यार। एक नंबर का नज़ारा देखने को मिला। आपको ये पसंद आया हो तो कमेंट में इसका नाम जरूर बताना, गोरिल्ला बम। भाई वीडियो को लाइक करना यार। तो चलो फ्रेंड्स, अब टेस्ट करते हैं इन कलर स्मोक का और देखते हैं ये कैसे चलते हैं। और देखते हैं ये कैसा चलता है। और ये ब्लू, रेड और अलग ही चला है ग्रीन कलर। और आप देख सकते हो यार, ये 50 रुपये का कलर स्मोक का डब्बा था, पर यार मज़ा आ गया। ऐसा कलर स्मोक यार एक नंबर का नज़ारा देखने को मिला। और आपको ये पसंद आया तो कमेंट में इसका नाम जरूर बताना। देख सकते हो यार, ज़मीन भी कलरफुल हो गई है। एक नंबर का आइटम था, इसके लिए लाइक करना। मलिंगा आपको पसंद आया? बहुत जोरदार। मलिंगा को भी पसंद आया। तो फ्रेंड्स आज का वीडियो आपको पसंद आया हो तो कमेंट में जरूर बताइए। आपको मलिंगा वाली वीडियो पसंद आती हो तो भी कमेंट में बताइए, ताकि हम उस टाइप की वीडियो आपके लिए ला सकें। और किसी भी न्यू और यूनिक क्रैकर का नाम आपको याद है
तो कमेंट में बताना ताकि हम ला सके उसे सबसे पहले। तो चलो फ्रेंड्स, फिर मिलते हैं इसकी नेक्स्ट वीडियो में। और एक बात, आपको इस टाइप के पार्ट सीरीज पसंद है तो इसका मैं नेक्स्ट पार्ट जल्द ही लेकर आ जाऊंगा। तो फ्रेंड्स, फिर मिलते हैं इसकी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए #क्रेजीरासान साइनिंग ऑफ। और आज का वीडियो का लाइक हम रखते हैं हम 1000 लाइक का, और मुझे पता है आप आसानी से कर सकते हो।